सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल हेल्पर। आज के वीडियो में बात करने वाले Vivo i31 Pro 5G का फ़ोन अगर आप यूज़ करते हो आपके फ़ोन कॉल साउंड प्रॉब्लम, उस प्रॉब्लम को सोल्व कैसे करेंगे इस वीडियो में लाइव प्रूफ सेटअप करके आपको बताने वाले। लेकिन आपको शुरू से लेकर एंड तक वीडियो में बना रही 100% आपका कॉल साउंड प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। तो सबसे पहले फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना, तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस सर्च का आइकन देखने को मिलता है। तो डायरेक्टली आपको सर्च के आइकन पे क्लिक कर देना है। यहाँ जैसे सर्च के आइकन पे क्लिक करते हो यहाँ पे MONO लिख के मोनो लिख के सर्च करना है। यहाँ पे देख सकते हो मोनो ऑडियो का ऑप्शन मिलता है फर्स्ट पे, इसी पे क्लिक करना। मोनो ऑडियो का ऑप्शन आप में बंद होगा तो इसको ऑन कर देना। इसके बाद यहाँ पे देखने को मिलता है वॉल्यूम, जो आवाज़ प्रॉब्लम है यहाँ से बढ़ाने का, यहाँ पर आप बढ़ा लीजिए जहाँ पे आपको परफेक्ट मिले, या बीच में या राइट में, जहाँ पे भी वॉल्यूम परफेक्ट मिलता है वहाँ पे देख लीजिए, वहाँ पे फिर ले जाके आपको इतना करके छोड़ देना। इसके बाद आपके फ़ोन में वॉल्यूम प्रॉब्लम जो रहेगा सोल्व हो जाएगा। 100% गारंटी, सब कुछ करके बैक आ जाना। फिर सेटिंग में ही रहना, थोड़ा ऊपर की तरफ स्क्रॉल करते हो साउंड एंड वाइब्रेशन ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करते हो। थोड़ा ऊपर की तरफ स्क्रॉल करते हो ऑडियो वाइब्रेशन, इस पर क्लिक करके ऑन कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पे जैसे बंद रहता है तो यहाँ पे देख सकते हो 100% वॉल्यूम बढ़ता है। अगर इसको हम ऑन कर देते हैं इसके बाद यहाँ वहाँ से वॉल्यूम बढ़ाते हैं तो 150% वॉल्यूम बढ़ जाएगा। इसी हिसाब से अपने फ़ोन में सेटअप कर सकते हैं। तो हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना। वीडियो यूजफुल लगे तो लाइक